નમસ્તે શાક્સ, કેમ છો? સરસ સરસ. હું છું પથિક પટેલ અને હું ફાઉન્ડર છું ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ નો અને અમદાવાદ થી આવ્યો છું. અરે વાહ, ગુજરાતી હું. પહેલે કુછ ખિલાતા હું, ફિર ધંધે કી બાત કરતે હું. અમદાવાદ મેં બોલતે ના જલસા જલસા. શરૂઆત કરતે અમન સે. શરારતી અમન કો ખાના હૈ કુછ ફન એન્ડ સ્વીટ, ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ મિની બાઇટ્સ હૈ પરફેક્ટ ટ્રીટ. યંગ એન્ડ એનર્જેટિક વિનીતા કો ચાહિયે એક હેલ્ધી સ્નેક, ઉનકે બેગ મેં રહેતા હૈ ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ ગ્રેનોલા કા છોટા પેક. અનુપમ હૈ સ્નેકિંગ કે શોખીન, ઇસલિયે ઉનકે લિયે લાયે હૈ ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ મલ્ટીગ્રેન મિક્સચર નમકીન. બીજી બી નમિતા પાસે ક્યાં છે બ્રેકફાસ્ટ નો ટાઈમ, એમના માટે લાયા છે ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ મ્યુઝલી પરફેક્ટલી ફાઇન. ઓન ધ ટ્રેક હોંગે દીપેન્દર કે ફિટનેસ ગોલ્સ, જબ હોગા ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ પાવર ઓટ્સ ઇન હિઝ બોલ. શાક્સ પ્લીઝ ખાઈએ, યે બહોત ટેસ્ટી હૈ. બસ યહી તો ચાહિયે હમ ઇન્ડિયન્સ કો, કે કુછ ભી ખાયે ટેસ્ટી જરૂર હોના ચાહિયે. આ તો સાચે બહુ સરસ છે. યસ, બહુ સરસ છે. શાક્સ, મેં એક મેરેથન રનર હું, મેરે કો ભી હેલ્ધી સ્નેકિંગ ઇતના ઇમ્પોર્ટન્ટ હૈ જીતના ટેસ્ટ ભી. મેને ટેસ્ટ ઓર હેલ્થ દોનો કો જોડા ઓર બનાયા ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ. ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ એક એસા બ્રાન્ડ હૈ જો બનાતા હૈ ઓટ બેસ્ડ બ્રેકફાસ્ટ સિરિયલ ઓર સ્નેકિંગ પ્રોડક્ટ્સ. હમારે પ્રોડક્ટ્સ મેં હૈ એડેડ પ્રીબાયોટિક ફાઈબર્સ, રિયલ ફ્રીઝ ડ્રાઈડ ફ્રૂટ્સ, પ્રીમિયમ નટ્સ એન્ડ સીડ્સ, એન્ડ મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ, વી હેવ ધ લોએસ્ટ એડેડ શુગર કમ્પેર્ડ ટુ એની અધર સિરિયલ બ્રાન્ડ ઇન ધીસ કેટેગરી. હમારે સારા પ્રોડક્ટ્સ બનતે હૈ હમારે સ્ટેટ ઓફ ધ આર્ટ મેન્યુફેક્ચરિંગ ફેસિલિટીઝ મેં, જો વિશ્વ મેં સિર્ફ ચાર બ્રાન્ડ્સ કે પાસ હૈ ઓર ઇન્ડિયા મેં સિર્ફ ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ કે પાસ હૈ. ઇસ યુરોપિયન મશીનરી મેં હૈ એક ઇનોવેટિવ બેકિંગ ટેકનોલોજી, જિસે ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ કે પ્રોડક્ટ્સ 360 ડિગ્રી સ્લો બેક્ડ હોતે હૈ, જિનસે મિલતા હૈ એક યુનિક ક્રંચ ઓર બહેતરીન ટેક્સચર. હમારા વિઝન હૈ કે હમ ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ કો ઇન્ડિયા કા મોસ્ટ ફેવરેટ સ્નેકિંગ એન્ડ સિરિયલ બ્રાન્ડ બનાના ચાહતે હૈ. ઇસલિયે હમારી આસ્ક હૈ 1 કરોડ રૂપીઝ ફોર 3% ઓફ ધ ઇક્વિટી. સો શાક્સ, આપ બતાઈએ કૈસા લગા ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ? અચ્છા હૈ, યમી હૈ. થેન્ક યુ ભાઈ. ચિવડા કા ટેસ્ટ આયા મેરે કો તો. જો આપને ખાયા વો ઓટ બેઝ નમકીન હૈ જો સબસે યુનિક હૈ. સો પથિક, વેલકમ ટુ શાર્ક ટેન્ક. એન્ડ પથિક, સબસે બડી ગુડ ન્યૂઝ પતા હૈ ક્યા હૈ કે આપ એક્ચ્યુઅલી કાફી ફિટ હૈ ઓર મેરેથોન રનર હૈ. મેં હાલ હી મેં બર્લિન મેરેથોન કરકે આયા હું. વાહ, કોંગ્રેચ્યુલેશન્સ. ક્યા ટાઈમિંગ થા? 3:50. અમેઝિંગ, યુ આર ફાસ્ટ. બટ મેરા યે સબસે ખરાબ ટાઈમિંગ હૈ. ઓ અચ્છા, તો આપકા પીબી ક્યા હૈ પર્સનલ બેસ્ટ? મેરા પીબી હૈ 3:34. અમેઝિંગ, વેલ ડન યાર. મેરા 2:50 હૈ. વેરી ગુડ, દેખ રહા હૈ. તો આપને કબ સે રનિંગ ચાલુ કિયા? 34-35 યર્સ પે આઈ ગોટ અ હાઈ બ્લડ પ્રેશર. સો જબ સે મેને રનિંગ સ્ટાર્ટ કિયા, ઇસ પરફેક્ટલી ફાઇન. મેને ઈટિંગ પેટર્ન્સ ચેન્જ કી ઓર ઉસી કારણ યે ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ આયા. ઉસકે પહેલે ક્યા કરતે થે? મેરા બિઝનેસ હૈ કોટન ઇન્ડસ્ટ્રી ઓર કેમિકલ કા. ટ્રેડિંગ હૈ, મેન્યુફેક્ચરિંગ હૈ? કોટન કા જિની ફેક્ટરી હૈ મેરી. ફેક્ટરી આપકી ખુદ કી? યસ. બિઝનેસ કિતના હૈ? 700-800 કરોડ કા બિઝનેસ. વોટ? સ્કેલ તો કાફી હૈ, માર્જિન બહોત કમ રહેતા હૈ ઉસમે, લેકિન ફિર ભી અચ્છા ખાસા પૈસા હૈ. તો આપ ઉસી કંપની મેં યે શુરૂ કિયા હૈ આપને કે સાઇડ મેં શુરૂ કિયા હૈ? ઓલ ટુગેધર ડિફરન્ટ કંપની હૈ. તો વહાં કી પ્રોફિટ્સ આપને લેકે યહાં પે ડાલ કે શુરૂ કિયે યે કંપની? યસ. આપ અભી દોનો ચલાતે હૈ? દોનો ચલાતા હું. 700-800 કરોડ કી એક દૂસરી બિઝનેસ હો તો કોન્ફ્લિક્ટ ઓફ ઇન્ટરેસ્ટ વાલા ક્વેશ્ચન તો રહેગા. તો આપ અપને હી પૈસે ડાલ કે બનાઈએ યહાં પે ક્યું? પૈસા એક અકેલા ઇમ્પોર્ટન્સ નહીં હૈ, વી નીડ મેન્ટરશિપ ઓલસો. હેલ્ધી સ્નેકિંગ ઇઝ બીકમ લાઈક અ ફેશન. યસ. ઉસ ભીડ મેં આપ કેસે નેવિગેટ કરો? હમારે પાસ જો ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર એન્ડ ટેકનોલોજી હૈ વો દૂસરે કમ્પિટિટર્સ કે પાસ નહીં હૈ. ઇસમે ક્યા ટેકનોલોજી? યે લાઇન સિર્ફ ઇન્ડિયા મેં ફિટ એન્ડ ફ્લેક્સ કે પાસ હૈ. કિસ ચીજ કી લાઇન હૈ? બેકિંગ ટેકનોલોજી હૈ યે. પર ઉસસે ક્યા હોતા હૈ? વોટ ઇઝ ધ બેનિફિટ? ધ યુએસપી ઓફ ધીસ પ્રોડક્ટ ઇઝ કી ધ ક્રંચ રિમેન્સ અન્ટિલ યુ ફિનિશ યોર બોલ. નહીં, આપ યે મશીન કી બાર બાર બાત કર રહે હૈ, લાઇન જિસકો આપ બોલ રહે હૈ, કોઈ તો બનાતા હૈ ના યે મશીન? યસ. તો અગર યે બનાતા હૈ તો મશીન બેચતા ભી હૈ, તો યા તો યે મશીન ઇતની એક્સપેન્સિવ હૈ કે સિર્ફ ચાર લોગ અફોર્ડ કર પા રહે હૈ, યા તો ઇસકી જરૂરત નહીં હૈ. યે લાઇન કાફી કેપિટલ ઇન્ટેન્સિવ હૈ, કાફી મહેંગી ભી હૈ. કિતની એક્સપેન્સિવ? યે જબ હમને સાં લિયા તબ 15 કરોડ કી સિર્ફ એક હી લાઇન થી. 15 કરોડ? યસ. ઓકે. And we are the only one who bakes our muesli in India. Kitne products hai aapke paas? Total SKUs 35 hai. Aur aapka hero product kya hai? Granola. Aur usme bhi mango coconut sabse behtar hai. Aur ye innovative flavors
कोई भी सीरियल ब्रांड पे या रैक में नहीं मिलेंगे। हम करीबन 6000 से ज्यादा आउटलेट्स में अवेलेबल है और ई कॉमर्स में भी हम बेचते हैं। तो आप बताइए आपका सेल्स कितना है? मैंने ये ब्रांड लॉन्च किया था जस्ट 2 मंथ्स बिफोर द कोविड, December 2019 वी डिड आवर फर्स्ट कमर्शियल प्रोडक्शन और जनवरी से हमने डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हुआ। और जैसे ही हम एंटर हुए कोविड लॉकडाउन आया है। 1920 का सिर्फ 12 लाख रुपए का सेल है। उसके बाद 2020-21 वी आर एट 2.28 करोड़। वेरी गुड, नाइस। 2021-22 वी आर 2.90, बड़ा नहीं ज्यादा। 2022-23 वी आर एट 4.6 करोड़। अभी रन रेट क्या है? 3.85 के आसपास हम ऑलरेडी पहुंच चुके हैं सितंबर तक, और हमारा टारगेट है विल रीच 8 करोड़ बाय मार्च। ऑनलाइन ऑफलाइन स्प्लिट 70% ऑफलाइन एंड 30% ऑनलाइन। देखिए आप मैन्युफैक्चरिंग के बंदे हैं तो इससे समझ आ रहा है, आपने प्राइसिंग भी काफी अफोर्डेबल रखी है, ये 250 का है व्हिच इज गुड, आपने ऑफलाइन में घुसा दिया। पर जो ब्रांडिंग है यहाँ पे मतलब काफी एवरेज है, बहुत सारे फॉन्ट्स यूज किए हैं, बहुत ज्यादा क्लटर्ड है, तो इसको कौन चलाएगा? पैकेज जो पकड़ा है वो दिस जस्ट अ ड्राफ्ट पैकेजिंग इसके लिए। सो हमारा जो फाइनल पैकेज अभी जो मार्केट में है वो ग्रेनोला का है, म्यूजली का है, मिक्सचर का है और मिनी बाइट्स का है। ओके, बट कौन करता है ये, आप खुद करते हैं? नो, वी हैव अ एजेंट, हमारी एजेंसी है ये। तो आपने सारा आउटसोर्स किया है, आउटसोर्स किया है पैकेजिंग। लास्ट मंथ कितना बर्न हुआ आपने? नहीं, हम वी आर नॉट अ बर्निंग कंपनी। प्रॉफिट कितना हुआ? इट्स 7-8%। तो यूनिट इकोनॉमिक समझाएंगे एक बार? So COGS है मेरा 27%, 32% is my retail and distribution margin. 32 ये हो गया, 59 हो गया, और बताइए। 18% GST जाता है, 4% logistic cost जाती है। अच्छा। 8% salaries और करीबन 6% average हमारा marketing cost जाता है। मतलब marketing कम है, क्योंकि आपने offline crack कर दिया है 6000 stores। आप bootstrapped है ना? हाँ, bootstrapped है। और debt कितना है? Because 15 करोड़ की अगर machine है। So factory में मेरा debt सिर्फ 6 करोड़ का है अभी। 16 करोड़ term loan लिया था, दूसरे सब पैसे हमने invest किए थे करके। बाकी सब आपने equity डाली है? Yes। कितनी डाली equity? 14-15 करोड़ रुपया। Growth क्यों slow है? कि सर पहले हमने एक ही product से launch किया था, सिर्फ granola था। फिर लगा कि एक प्रोडक्ट इज नॉट इनफ, सो हमको एक पूरा बास्केट चाहिए। तो 7 महीने पहले हमने ये प्रोडक्ट सब लॉन्च किया। पिछले 7-8 महीनों से हमारा डिस्ट्रीब्यूशन UAE में चालू हो गया है। हम 400 से 500 स्टोर में अभी अवेलेबल है और 2 महीने में 750 स्टोर में आ जाएंगे। वंस वी सैचुरेट द UAE मार्केट, हमारा 55 से 60 लाख रुपए पर मंथ सिर्फ दुबई से आएगा। अभी जो 8 करोड़ का सेल्स है उसमें सब कुछ आप ही बनाते हैं या कुछ आउटसोर्स भी करते हैं? नहीं, सब कुछ हम बनाते हैं। हमारे 2 verticals है, एक है प्राइवेट लेबल, एक है ब्रांडिंग। आई गॉट 3 partners इन दिस, तो वो मेरे फैमिली ओन मेंबर्स हैं। आप 3 धंधे चला रहे हो बॉस, क्या कैसे करेंगे? मुझे समझ ही नहीं आ रहा। धीरे जाते हैं, बाद में धीरे जाते हैं। तो पहले तो ये कंपनी है आपकी निवा न्यूट्री फूड्स, ये कंपनी में आपके तो 2 businesses हैं। वन इज ये ब्रांडेड एंड सेकंड इज प्राइवेट लेबल, प्राइवेट इन द सेम कंपनी, सेम कंपनी जिसमें हम पैसे डालने वाले हैं। तो वो कंपनी इस साल कितना टोटल सेल्स करेगी पहले वो बताइए। ये आपको जो नंबर्स बताए वो फिट एंड फ्रेश का सेल्स है, इंक्लूडिंग प्राइवेट लेबल? नो, तो टोटल बताइए ना, आई वांट टू नो टोटल। प्राइवेट लेबल इज 15% मोर, 9 करोड़ सेल्स। हाँ। और आपका कैपेसिटी यूटिलाइजेशन क्या था मशीन का? 30% जितना है अभी फॉर 8 करोड़। हाँ। सो दैट मींस दैट कैन गो 3 times। यस, 25-30 करोड़ के बाद सेकेंड मशीन लेना पड़ेगा। यस। तो यहाँ कैसे होगा? आप तो 3 partner का बता रहे थे, वो क्या है? तो वो लोग ब्रांड्स में नहीं है। ब्रांड कहाँ, निवा न्यूट्री में ही है कि अलग कंपनी है? निवा न्यूट्री फूड में ही। अभी हमसे इन्वेस्टमेंट लोगे, फिर ये जो आपके पास IP है इसका, जो आपके पास राइट है, उसको निकालोगे, आप एक अलग एंटिटी बनाओगे, उसमें हमारा शेयर रहेगा और उसको ग्रो करोगे। Exactly. लेकिन साथ साथ में Exactly. आपका शेयर प्राइवेट लेवल बिजनेस में बना रहेगा क्योंकि वहाँ पार्टनरशिप ऑलरेडी है और आपका 700 करोड़ का धंधा चलता रहेगा। यही बात है ना? एग्जैक्टली। तो आपके 3 business हो जाएंगे। हाँ। और मैं इसके लिए वजह से आउट हो जाऊंगा। मैं भी मतलब मैं बहुत ही कैटेगरी एक्साइटिंग है, आप इतने फिट एंड मैराथन पर ये तो हो ही नहीं सकता है। क्यों? बिकॉज 3 business चला रहे हैं आपके। मैं चिप्स नमकीन ये तीनों चीज खाता रहूंगा, आप अपनी 3 business चलाते रहे, बाय बाय। आपने यहाँ लिखा है ईट हेल्दी, इसका मतलब आपने डायरेक्टली नहीं कहा है लेकिन implicit claim है कि ये healthy है आपके लिए। आप सही में मानते हैं इसको healthy? Better for you products है। Better for you और healthy में बहुत फर्क होता है my friend। Okay। ये healthy नहीं है दोस्त।
What is oligofructose? It is biologically derived from cane sugar. जो sugar करता है ना आपके body को, same चीज oligofructose करता है. और आपका second most ingredient इसमें वो है. Technically, उसको oligofructose इसलिए बोलते क्योंकि उसका composition different है. लेकिन ये मतलब नहीं कि वो healthy होगा. 100% healthy नहीं बिकता है. आज के लोगों को चाहिए sugar, चाहिए fried, चाहिए सब कुछ चाहिए. उनको अगर sugar चाहिए दे दो, healthy मत बोलना. जो मर्जी बेचो लेकिन सच बोल के बेचो. सही बात. हेल्दियर लिख दो, आई एम विद यू. हेल्दी मत लिखो. तो ये जो मार्केटिंग क्लेम है ना, ये ना अनएजुकेटेड कस्टमर को मिसलीड करने वाला मार्केटिंग क्लेम. तो जस्ट फॉर दैट रीजन, जस्ट फॉर दैट आई एम आउट. 4.5% आपने जो शुगर एडिट किया है उसको मिलाइए ये 10% ओलिगो फ्रुक्टोज से, तब जाके आपको असली एडिट शुगर का लाइक शुगर की मात्रा समझ में आएगी, विच इज 15%. आप ये बोल रहे हो सब करते हैं तो मैं भी कर सकता हूँ. पर्सनली मुझे बहुत प्रॉब्लम है जब ये टाइप के क्लेम्स किए जाते हैं. फॉर दैट रीजन आई एम आउट. मुझे आप पे एक पंट लेना है. वाओ, राइट? बिकॉज़ ये जो मार्केट है इट इज गोइंग टू ग्रो बिग, क्योंकि पीपल वांट डिफरेंट ऑप्शंस फॉर ब्रेकफास्ट. मैं नहीं बोलती हूँ आप हेल्दीएस्ट है, रिलेटिव होता है, यू आर हेल्दीयर. लेकिन आपका लास्ट ईयर का सेल्स है 4.6 crores. आई वुड लाइक टू ऑफर यू 25 lakhs फॉर 2.5% इक्विटी वैल्यूइंग यू एट 10 crores, विच इज 2 times लास्ट ईयर सेल्स, एंड 75 lakh डेट एट 10% इंटरेस्ट टू बी पेड ओवर 3 years. थैंक यू नमिता जी फॉर द ऑफर्स. आप डेप्ट का कुछ कर सकते हो? डेप्ट नहीं, क्योंकि दिस इज लिटरली आई एम टेकिंग अ पंट ऑन यू. आप चाहे तो सोच के आ सकते हैं. ये आपका और उनका स्टेक कितना है बाकी दो? 34, 33. तो जब आप कंपनी बनाएंगे जिसमें मैं इन्वेस्ट करूंगी मेरा पैसा, वो 100% इक्विटी आपके पास होगी? मेरे पास रहेगी. एक सेकंड, आप एसेट भी इस कंपनी में मूव करेंगे? मशीनरी? मशीन तो वही जाएगी ना. मशीनरी में तो प्राइवेट लेबर रहेगा मैडम. आपके बिजनेस में मैं पैसे इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मुझे आपका यूएसपी लगा कि वो जो स्पेशल मशीन है उसके वजह से टेस्ट इज एक्सट्रीमली क्रंची एंड नाइस. अगर मशीन नहीं जाएगी मेरी कंपनी में तो आई डोंट हैव अ यूएसपी. अभी अगर मशीन किसी और के पास है, आई हैव जीरो कंट्रोल ऑन कैपेसिटी यूटिलाइजेशन, क्वालिटी एंड टू एंड. फिर तो आप आउटसोर्स करेंगे. जो आज था वो सिर्फ ब्रांड के ऊपर था. झूठ बोलना बंद करो. थैंक यू. ऑल द बेस्ट.